अस्सलामुअलैकुम। उम्मीद है कि आप सब खैरियत से होंगे। आज का हमारा सवाल ये है कि अप्रैल का एंड और मई का शुरू होने वाला है, तो क्या इस मौसम में परिंदों से ब्रीड ली जाएगी या ली जा सकती है? ये सब कुछ जानने के लिए वीडियो पूरी देखिएगा। इसमें मैं आपको 5 बातें कुछ ऐसी बताऊंगा जिससे आपको इंशाल्लाह बहुत ही फ़ायदा होगा। जी, तो हम अपने टाइम से के बगैर मेन जो हमारे पॉइंट्स हैं उन पे आते हैं। तो सबसे पहली जो वजूहात है वो ये है कि अपने परिंदों को आप बीच में ब्रेक लाजमी दें। ब्रेक से मुराद इनका ब्रीदिंग प्रोसेस जो होता है उसमें आप इनमें गैप लाजमी दें। उसकी वजह ये है कि परिंदों की जो हेल्थ होती है वो बेहतर होती है और इनकी जो लाइफ टाइम होती है वो भी बढ़ती है और आपके परिंदों को कोई नुकसान नहीं होता। तो सबसे पहला पॉइंट हमारा यही है कि इन्हें आप गैप लाजमी से लाजमी दें। गैप देने की वजह से आपके परिंदों में ताकत आएगी, एनर्जी आएगी, वो अच्छी से अच्छी ब्रीड आपको देंगे और इंशाल्लाह आपके परिंदों को कोई भी नुकसान नहीं होगा। अगर आपके परिंदे पहली बार ब्रीड करने लगे हैं और आप उनसे अच्छी ब्रीड लेना चाहते हैं तो उन्हें आपको अच्छा माहौल भी देना पड़ेगा। अगर आप उन्हें अच्छा माहौल नहीं देंगे तो वो हट जाएंगे या किसी न किसी बीमारी का शिकार होंगे। तो ये बात सबसे पहले आप जहन में बिठा लें कि उन्हें आपने अच्छा माहौल देना है ताकि वो आपके पास अच्छी से अच्छी ब्रीड करें। अच्छा माहौल देने के लिए कुछ बातें मैं भी आपको बताने लगा हूँ। टिप नंबर वन है वेंटिलेशन। वेंटिलेशन जो हमारी है वो तो बहुत ही इसमें अहम है। वेंटिलेशन मतलब कि अगर आपके परिंदे रूम में हैं, सेल में हैं, छत पे हैं, बाहर हैं, जहाँ कहीं पे भी हैं, उसमें हवा का क्रॉस होना बहुत ही ज़रूरी है। हवा आर पार क्रॉस हो रही हो, बेशक वो रूम में है या छत पे है या कहीं पे भी हैं। अगर हवा क्रॉस नहीं होगी तो आपके परिंदों को नुकसान होगा, बहुत सी बीमारियों का वो शिकार होंगे। तो मेन बात जो हमारी ये है, इसका आपने बहुत ही ध्यान करना है। टिप नंबर दो में हमारे पास आता है इनका बेहतरीन खाना, सॉफ्ट फूड। गर्मियों में आपने इन्हें ठंडी खुराकें देनी है, जैसा कि धनिया, गीला बाजा, गंदम पानी में भिगो के आपने देनी है, चावल आप इन्हें दे दें, छल्ली आप इन्हें दे दें, खीरे आप इन्हें दे दें। खुराकें आपने इन्हें ठंडी देनी है जिससे इनके मैदे में गर्मी पैदा ना हो, परिंदे आपके फ्रेश फील करें। पानी हर वक्त इनके केज में रहे, पानी आपने बिल्कुल भी नहीं हटाना और ध्यान करना है कि पानी साफ़ हो, पानी में कचरा गंद ना हो ताकि ये बहुत सी बीमारियों से बचें। और ORS आपको किसी भी फार्मेसी या किसी भी किराना शॉप से आराम से मिल जाएगा, कोशिश करें वो भी इन्हें आप पानी में मिला के दें। टिप नंबर 3 है टेम्परेचर। इस मौसम में ख़ास तौर पे आपने टेम्परेचर का ख्याल करना है। जो आपका टेम्परेचर होना चाहिए 25 से 30, बेशक ये वाला मौसम हो या बेशक जून जुलाई का मौसम हो। अगर टेम्परेचर आपके से ज़्यादा होता है तो आपके परिंदों को बहुत सी मुश्किलें फेस करनी पड़ेंगी। अगर आप इस नुकसान से बचना चाहते हैं तो इस टेम्परेचर को आपने कवर करना है ताकि आपके परिंदे ज़्यादा से ज़्यादा ब्रीड दें और आपको कोई नुकसान ना हो। पहली 3 टिप्स फॉलो करने के बाद हम चलते हैं टिप नंबर 4 पे। टिप नंबर 4 है विटामिन और कैल्शियम। विटामिन और कैल्शियम भी आपके परिंदों के लिए बहुत ही ज़रूरी है। अगर आप ये नहीं देंगे तो आपके परिंदे कमज़ोर फील करेंगे, ब्रीड अच्छी नहीं देंगे, क्योंकि जो अंडे बनते हैं वो कैल्शियम से ही बनते हैं। तो इसके लिए आप या तो कैल्शियम चॉक ले लें या इसके लिए काफ़ी मेडिसिन
भी मिलती हैं जो पानी में मिला कर दी जाती है या इनके दाने में, वो आपको किसी भी बर्ड शॉप से जो भी आपके घर के करीब, आपके एरिया के करीब आराम से आपको मिल जाएंगे। तो चाक तो होना लाजमी है। जो कैल्शियम चाक होता है वो आपने हयारी किस्म का लेना है, अच्छे वाला लेना है, ताकि आपके परिंदे अच्छी से अच्छी ब्रीड आपको दें। टिप नंबर 5 है कूलर, पंखा। ये भी आपके शेड में होना बहुत ही ज़रूरी है, ताकि आपके परिंदे गर्मी की वजह से किसी किस्म का नुकसान ना उठाएं। अगर कूलर वगैरह आप लगाएंगे अपने शेड में, उसका तरीकाकार ये है कि मुंह उसका दूसरी साइड पे हो, मीन्स के कूलर आपको उल्टा हो, ताकि वो आपके शेड से गर्म हवा बाहर फेंके। ये जो 5 टिप्स मैंने आपको दी हैं, अगर आप इन्हें फॉलो करते हैं तो इंशाल्लाह आप इस फील्ड में कोई भी नुकसान नहीं उठाएंगे। और अगर आप इसमें से कोई भी टिप फॉलो नहीं करते तो मेहरबानी करके आप अपने परिंदों से गर्मियों में ब्रीड ना लें, इससे आपको नुकसान होगा। मज़ीद ऐसी वीडियोज़ देखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें, वीडियो को लाइक और शेयर कर लें। Thank you.